ये 4 mm का केबल है, 3 कोर गुने 4 है। इसको हॉट लाइट में कनेक्शन करना है, ये आप देख सकते हैं कैसे करना है। ये हॉट लाइट है, देख सकते हैं। केबल पहले छील लेना है, इतना सही है, जितना आपको कनेक्शन करना है उतना छील लेना है। उसके बाद सीधा इसको इधर डालना है, इसको इधर से बाहर निकालना है, देख सकते हैं ये बाहर, इसको इधर से निकालना है। और ये इधर नट है, इसको इधर से डाल के इसको टाइट कर देना है। ओके, इसको यहाँ से घुमा के टाइट हो गया। ये वाला इधर का, ये साइड का फेस है और इधर का न्यूट्रल है। इसमें देख सकते हैं L और N लिखे, और इधर देख सकते हैं अर्थ का ये मार्किंग हुआ हुआ है। ओके, दोनों तरफ इसमें अर्थ डाल सकते हैं या इसमें भी डाल सकते हैं, दोनों में से किसी। इधर मेन आएगा जो वो डालना है, सही है। इधर भी मेन जो आएगा वो डालना है। ये इधर न्यूट्रल को कनेक्ट करना है, सही है। ये देखिए सही है। अंदर साइड, ये जो अंदर साइड है, अंदर साइड आउट वायर देना है, इधर भी दोनों अंदर साइड। इधर से मेन वायर जो आएगा वो इधर आ जाएगा फेस, इधर आ जाएगा न्यूट्रल और इधर आ जाएगा